बस क्या करते हैं, अभी दोबारा से परफॉर्म। अल्लाह ताला की रहमत, करम और फजल के साथ आज का ब्लॉग करते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने मुझे फेसबुक पर फॉलो नहीं किया हुआ वो मुझे फॉलो कर लीजिए, और जिन दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया। अभी पानी मारा है, चलो अभी पानी मारा है, चलो। चलो ठीक है, चलो ठीक है। और ठीक ठाक अगला शिकार उनका आम ना हो ना, हम भी भैड़े और गिद्धों में शामिल होते हैं। अस्सलामुअलैकुम मामा, क्या हाल है? ठीक हो? और ठीक ठाक है। वो एक को मारा चले गए या वही हरी हमला तस्वीर हो गई कही दो। और फिर आखिर ये वो जगह आ गया जहाँ पे मैंने अपना पहला व्लॉग बनाया था, आपको याद है, जहाँ पे हमें वादा किया गया था कि कबाबिश में हमें जो है वो पिज़्ज़ा खिलाया जाएगा। लेकिन राशिद अफजल साहब दोबारा आने वाले हैं, लेकिन अभी तक हमें पिज़्ज़ा नहीं खिलाया। कबाबिश बंद हो गया लेकिन पिज़्ज़ा हमने नहीं खाया। और एक्स्ट्रा वाइड एंगल के साथ मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आईफोन की वीडियो अगर 1x जूम पे तो ये ब्लर होना शुरू हो जाती है, स्पेशली जब बाइक की वाइब्रेशन होती है। तो इस वक्त पहले हम जगह ढूंढेंगे, आगे तक चलते हैं, आए फिर देखते हैं। ये यहाँ पे देख लें, पहले हम पानी के लिए जगह देखेंगे। हमने ये बाइक खड़ा कर दिया साइड पे। अभी जगह देख लें जी। इस वक्त हम कामी को नहलाने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। सालाना गुसल किया जाएगा यहाँ पे। जगह काफ़ी अच्छी है यार। आपको पानी दिखाते हैं इधर। प्रोग्राम क्योंकि पैसे ऐसे हमारे पास ख़त्म हो गए, तो अब मसला मेन ये आ रहा है कि हमने मोटरसाइकिल धुलवाना है, तो इसलिए हम यहाँ पे हाजिर हुए हैं। तो यहाँ पे जगह जो है वो थोड़ी गड़बड़ थी। वापस अपने बाइक्स की तरफ चलते हैं और आगे जगह देखते हैं जहाँ पे ओपन जगह हो थोड़ी। मज़ीद हम आगे की तरफ चल दिए हैं, देखते हैं अगर यहाँ पे हमें जो है वो जगह मिल जाए कहीं। तो ये पानी की जगह भी अब खासी वीरान हो चुकी है। पहले लोग यहाँ पे जो है वो कपड़े धोने आया करते थे, और काफ़ी लोग जो है वो जानवर भी लाया करते थे पानी पिलाने के लिए, लेकिन अब तो ये जगह खासी वीरान हो चुकी है। तो अब आगे चलते हैं और देखते हैं क्या सूरत हाल है। तो यहाँ से कोई रास्ता नज़र आ रहा है, लेकिन वो पानी ओए ओए इधर आ, वो उस साइड से पानी साफ है। और आगे ये जो है बिल्कुल मुकाबिल बड़ी अच्छी जगह आ गई है पानी, और मैं कहता हूँ मज़ा ही आ जाएगा यहाँ पे बाइक्स धोने का। पानी खासी ठंडा है। अभी हम नीचे उतरते हैं। स्टार्ट तो हो जाएगा ना तुम्हारा मोटरसाइकिल बाद से? पता नहीं, मेरा नहीं होगा, धक्का लगाना पड़ेगा। चलो तो इस वक्त बाइक जो है हमने पानी में खड़े कर दिए। पानी की गहराई आप देख सकते हैं, इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन खासी बेहतर है बाइक्स होने के लिए। और तो पहले हमारा प्रोग्राम था सर्विस स्टेशन जाने का, लेकिन अगर आपके पास इस तरह के पानी की वाफर मिकदार हो तो फिर आपको ऐसी जगह नहीं जाना चाहिए, और फिर आपको जो है वो अपने खुद हाथ हिलाकर बाइक धोने चाहिए। कितने पैसे बच रहे हैं? 200 तुम्हारे के, 200 मेरे के, 400 रुपया।
400 की नवी बिरयानी आई, 50 दी वो खा। हाँ 400 में हम खाएंगे जी बिरयानी, और हम मोटरसाइकिल की कॉस्ट बचा रहे हैं। ये जिस तरह तुम पानी मारे हो इस तरह तो सारी दिहाड़ लग जानी है हमारी। खलाना करियो ना। हाँ लुटा दो बीच में पानी में। क्या क्या मैं तो 3 महीने को तो क्या निमोनिया हो जाए। हाँ देख रहा यार कि स्टार्ट रहा हो, ये रहा बाद में दखारी में लगा सकता, ये ना तुमको वाइट पे बांधना पड़ेगा। तो अभी जो है वो कमरान बाइक धो रहे हैं, हम ज़रा अपने बाइक को पानी लगाते हैं फिर देखते हैं मज़ीद। यार ये अभी हम मैक्स लाए हुए हैं फेरी, तो इसके साथ मोटरसाइकिल को धोएंगे। ये मोटरसाइकिल ईद के ईद दिन आता है तो क्योंकि इस पर ज़्यादा ज़रा काम होगा, ये कभी कभी नहा लेता है तो डर ख़तरा है कि इसको नमूनिया ना हो जाए। तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी घर में लगाया था, लेकिन फिर कमरान का जो है वो बीपी लो हो गया था, तो कमरान डॉक्टर के पास चले गए थे, तो उस वजह से जो है मुझे नहीं लग रहा था कि हमें जो है वो एक अच्छा गुना चाहिए अली ना। ओए थोड़ा पानी काट, ओ मोटरसाइकिल बड़ा है ना, थोड़ा पानी काट कर ना, सारा जाया कर इस से। ये बचा के रखना है हमने, पीना भी है ना शरबत बना के रूह अफ़ज़ा वाला। ये मरिंदा ही है। शाबाश, अच्छा सा गोलो, सारा नहीं गिराना। ओ रहमान का काछा जा रहा है भाग के, और हमने रहमान का काछा पकड़ लिया वापस। नहीं रहमान का है, हमें भी थोड़ा शरबत दो रूह अफ़ज़ा वाला। पहले एक तो से दुआ, पहले माड़ा नहीं मारे वाला नहीं थोड़े वाले नमूनिया हो गया था, माड़े वाले तखन देना नमूनिया होना नहीं होना। चलो जी धुलाई तो होगी, अभी ज़रा चेक करते हैं। भाई ये तो हो गया, पीली चल बच्चे आगे यार, आगे सुखा के आगे फिर वापस पानी से पैर बचाने। अभी गियर में डाल के चेक करते हैं कि आया स्पीड पकड़ता है या नहीं पकड़ता। ये इसी पानी का इस्तेमाल करते हुए हम ट्यूबवेल चलाएंगे, फसलें उगाएंगे, तो कमरान जो है इसमें अहम काश्तकारी में अहम किरदार अदा करेंगे। एक बार फिर आपको अभी इसका मोटर गार्ड ऐसे कभी भी सर्विस स्टेशन में साफ नहीं हुआ होगा। तुमने साफ किया है ऐसे? ले आओ दोबारा। बहुत ही अच्छी सफाई हुई है इसकी। वो भी स्टार्ट हो दोबारा से, हमारा दूसरा बाइक भी स्टार्ट हो गया है। प्लग में पानी डाल के चेक करें थोड़ा, गियर में नहीं डालना, ये पानी नहीं है। अगर आप भी ऐसे जो है फसलों को पानी लगाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। अभी दोबारा से परफॉर्मेंस चेक करते हैं पहले गियर की। रुको परफॉर्मेंस चेक करते हैं पहले गियर की। एक्सीलेटर दो। अभी हम पहला गियर डालेंगे, ये पहला गियर पड़ गया। चलो जी दूसरा गियर, अभी तीसरा गियर। बस पांचवें गियर में बहुत, और अभी एक और गियर बाकी है। बस ये रहो, नीचे को पत्थर। बहुत अच्छी सफाई हो गया जी, यकीन जाने। पांचवें गियर में अभी गियर कम करते हैं हम इसको आहिस्ता आहिस्ता। यादें वो सब तुम्हारी समंदर को सौंप दी और कर दिए हवाले हवाओं को तेरे काछे।
वक्त हमने दसोई का जो है नेशनल पार्क पार कर लिए। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें। इसी के साथ ही आज की वीडियो ख़त्म करते हैं। जल्द मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।